एक औरत लाइव स्ट्रीम करने की दीवानी थी। उसने गलती से अपने 1 साल के बच्चे को वॉशिंग मशीन में डाल दिया। बच्चा जोर जोर से रो रहा था, लेकिन औरत ने न तो सुना न ही ध्यान दिया, बल्कि उसने मशीन को सबसे तेज स्पीड पर चला दिया। यकीन करना मुश्किल है कि दुनिया में इतनी लापरवाह मां भी हो सकती है। उसी समय बड़ी बेटी स्कूल से घर लौटी। उसने पूछा, भाई कहाँ है? फिर उसे भाई की रोने की आवाज सुनाई दी और वह दौड़ कर आई और वॉशिंग मशीन से अपने छोटे भाई को बचा लिया। एक बार तो उसने टूटे हुए बल्ब को दूध की बोतल समझ लिया और उसे बच्चे के पास ले जाने लगी। सौभाग्य से बड़ी बेटी फिर समय पर पहुंच गई और बच्चे की जान बचा ली, लेकिन खतरे बार बार आते रहे। एक दिन फोटो लेते वक्त उसने गलती से बच्चे की गाड़ी पलट दी। घबराई हुई औरत डर के मारे कांपने लगी, पर बड़ी बेटी पहले से जानती थी कि ऐसा कुछ होगा, इसलिए उसने पहले ही अपने भाई को गोद में उठा लिया था। सच में समझ नहीं आता, ऐसी औरत क्या एक अच्छी मां कहलाने की हकदार है?